ये कौन बताया कि नोट पे महात्मा गांधी का फोटो लगेगा? साला सन्नी लियोनी का भी तो फोटो लग सकता था। साला ये दुनिया में सबसे पहला इंसान कौन मरा होगा, और अगर मरा भी होगा तो उसका अंतिम संस्कार करना है, लाश जलाना, ये कौन बताया होगा? साला लोटा का नाम लोटा कौन रखा, गिलास का गिलास और प्लेट का प्लेट कौन रखा? साला बच्चा में कॉपी में मोर का पंख बहुत रखे, लेकिन एगो से दूगो कभी नहीं हुआ। साला कैलेंडर बनाया कौन होगा, और अगर बनाया भी होगा तो उसको कैसे पता कि दुर्गा पूजा कब है, होली कब है? एकदम सही सही तारीख कैसे लिख दिया? साला ये नियम कौन निकाला कि ए से एप्पल और का से कबूतरे होगा? होता तो ए से आंट भी है और का से कमल भी।